हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे आप अपना टिकट रेलवे के आईआरसीटीसी से बुक कर सकते हैं बिना किसी पेमेंट के। वो आपको यहाँ पे 14 दिन की क्रेडिट लिमिट मिल जाती है कि आपके पास अगर अभी पैसे नहीं हैं तो आप 14 दिन के भीतर कभी भी उस पैसे का पेमेंट कर सकते हैं। तो आइए हम यहाँ पे बताते हैं आपको कैसे कैसे इस प्रोसेस को फॉलो करना है और कहाँ कहाँ पे आप कैसे फिट कर सकते हैं। ये एक नया प्लेटफॉर्म दिया गया है आईआरसीटी के साइट पे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने आईआरसीटीसी का पेज लॉगिन कर लिया है और यहाँ पे हम अब चलिए दिखाते हैं आपको कि कैसे कैसे इसको बुक करना है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक जर्नी बुक करता हूँ न्यू दिल्ली टू बनारस का। तो जिसके लिए मैं कोई भी डेट, एक रैंडम डेट सेलेक्ट कर लूँगा और आपको दिखाऊंगा कि कैसे कैसे आप इस प्रोसेस को कर सकते हैं और कैसे आप ई पेमेंट लेटर का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। ये देख सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे खोल रखा है, बहुत सारे ट्रेन का लिस्ट आ गया है। मैं कोई भी एक ट्रेन चूज़ करूँगा। तो चलिए स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस का देखते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉक्स गया है। मैं इस डेट को सेलेक्ट करने जा रहा हूँ तो ताकि मुझे दिखा सकूँ आपको कि कैसे आप इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको 11 तारीख का टिकट बुक करने जा रहा हूँ। यहाँ पे क्लिक करते ही देखिए ये सारे ऑप्शन आ गया है। तो मैं चेक अवेलेबिलिटी जो अवेलेबल है उस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे आप अपना पूरी डिटेल फिट करिए, जैसे कि नाम, एज, जेंडर, अगर कोई आपका प्रेफरेंस है अपर लोअर जो भी है उसको आप 1 बाय 1 फिट करेंगे। यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं, ऑटो कंसिडरेशन में सेलेक्ट कर लूँगा कि कोई भी अपडेट हो तो मुझे मिल जाए। और बुक ओनली कंफर्म टिकट, अगर टिकट कंफर्म हो तो ही बुक हो, अदरवाइज़ नहीं हो। आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे नहीं भी करना चाहते नहीं करें। आपको राइट साइड में दिख रहा होगा कि आप अगर पीछे भूल गए तो ये नया ऑप्शन आया है कि आप यहाँ पे इस बॉक्स में देख सकते हैं कि कहाँ से कहाँ टिकट और कब की मैं बुक कर रहा हूँ। तो ये एक नया ऑप्शन दिया गया है इस नए आईआरसीटीसी के पेज पे। यहाँ पे आप अगर जीएसटी है आपके पास तो यहाँ पे फिट कर सकते हैं, अगर आप बिज़नेस टूर और कुछ भी कर रहे हैं तो, ताकि उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट ले सकें जो भी आपका जीएसटी चार्ज हो रहा है। और यहाँ पे आप मोबाइल नंबर अपना फिट करिए। ये कैप्चा जो आएगा आप यहाँ पे लिखेंगे और उसको कंटिन्यू बुकिंग पे क्लिक करेंगे हम। तो अभी कैप्चा देखिए प्रोसेस में है, जैसे ही आएगा हम यहाँ पे करके उसको बुक करेंगे। ये आ गया, यहाँ पे लिखा हुआ है गो एयर। तो हम एयर यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है वैसे ही टाइप करेंगे और कंटिन्यू बुकिंग पे क्लिक करेंगे। देख सकते हैं मैंने कंटिन्यू पे जैसे ही किया सारा डिटेल आ गया कि कौन सी ट्रेन है, कहाँ से कहाँ जाना है, अवेलेबिलिटी कितनी है, नाम, एज, कौन सा बर्थ मैंने ऑप्ट किया है, वो सारी डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद हम क्लिक करेंगे कंटिन्यू बुकिंग पे ताकि आगे की प्रोसेस हम कर सकें। और अब ये देख सकते हैं ये टैब साथ साथ हर जगह चल रहा है, जो काशी विश्वनाथ एक्सप्रेस राइट साइड में है। टोटल फेयर कितना है, 400 फेयर है। इस पर आपका कोई जीएसटी नहीं लगा है और कोई ट्रेवल इंश्योरेंस प्रीमियम भी चार्ज नहीं किया गया है। तो आइए हम कंटिन्यू बुकिंग पे क्लिक करते हैं। देखिए हमने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे पेमेंट गेटवे सारे आ गए हैं कि आप कैसे कैसे पेमेंट कर सकते हैं। इसमें प्रीफर्ड बैंक आपका कोई है तो वो भीम, मेथड पेमेंट और डेबिट, क्रेडिट, नेट बैंकिंग किसी भी तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा नीचे नीचे से आपको सेकेंड लास्ट दिख रहा होगा कि पे ऑन ऑर्डर एंड पे लेटर। तो मैं जिस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ ये वही ऑप्शन है कि आप पे ऑन ऑर्डर और पे लेटर पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं ई पे लेटर का ऑप्शन आ गया। हम ई पे लेटर को करेंगे, इसी की बात हम कर रहे हैं कि आप कैसे पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे 3.5% का चार्ज अप्लीकेबल होगा। मैं उस पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं ऑप्शन आ गया इंटर मोबाइल नंबर टू कंटिन्यू। अगर आप यहाँ साइन इन कर चुके हैं पहले तो मोबाइल नंबर से आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं होगा तो आपको साइन अप करना होगा। ये आईसीआईसीआई बैंक द्वारा पेमेंट गेटवे दिया गया है, जिसमें आपको 14 दिन की क्रेडिट लिमिट मिल जाती है कि आप 14 दिन तक पेमेंट कर सकते हैं। तो जैसे ही क्लिक किया देखिए ओटीपी आया मेरे मोबाइल नंबर पे। मैं यहाँ पे ओटीपी फीड करूँगा और देन कंटिन्यू करूँगा।
ये देखिए OTP मैंने डाल दिया है। अगर आपका गलत हो जाता है या नहीं आता तो रीसेंट पे क्लिक कर सकते हैं। तो फिर हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और देखेंगे आगे की प्रोसेस क्या है। जैसे कि मैंने रजिस्टर नहीं किया है इसमें पहले से, तो देखते हैं आगे क्या आता है ऑप्शन। तो देखिए जैसे ही क्लिक किया मैंने, ईमेल एड्रेस मांग रहा है, क्योंकि मैंने साइन इन नहीं किया हुआ पहले, तो ये साइन अप के लिए ईमेल आईडी मांग रहा है। तो मैं ईमेल आईडी डालूंगा और क्लिक कर दिया मैंने। अब ईमेल आईडी पे एक OTP देखिए आ गई, तो मैं इसको फीड करूँगा, देन कंटिन्यू पे देन क्लिक करूँगा मैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे OTP डाल दिया। ये देख सकते हैं मैंने OTP डाला और मैं कंटिन्यू पे क्लिक किया। जैसे मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया, यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आ गया, सॉरी वी आर नॉट फाउंड टू बी एलिजिबल ICICI डिजिटल क्रेडिट। मतलब मैंने पहले लॉगिन साइनअप नहीं किया है, ये मेरा ईमेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं है ई-पे लेटर से, तो ये आ गया। तो यहाँ पे नीचे पूरी इन्फॉर्मेशन दी है कि आप पर्सनल कॉन्टैक्ट डिटेल, गवर्नमेंट आईडी जो भी है उसके थ्रू कैसे आप इस ऑप्शन को इनेबल्ड कर सकते हैं। तो ये पूरी डिटेल मैं फिट करूँगा और फिर मैं कंटिन्यू पे क्लिक करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप इसमें रजिस्टर कर सकते हैं ई-पे लेटर के लिए। तो मैं 1 बाय 1 सारे डिटेल को फिट करूँगा और आप कंटिन्यू पे क्लिक करके दिखाता हूँ कि नेक्स्ट ऑप्शन आपको क्या मिलेगा। तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे कोई आप 14 दिन के भीतर करते हैं तो कोई इंटरेस्ट कोई कुछ भी नहीं लगेगा आपको, तो आप इसका लाभ अच्छा उठा सकते हैं। क्योंकि आपके पास अगर उस इंस्टेंट पेमेंट नहीं है या फिर कोई रीजन है, डेबिट कार्ड छूट गया घर पे या कुछ भी हो गया है, आप कहीं और से बुकिंग कर रहे हैं, तो आपको पैसे देने की तुरंत ज़रूरत नहीं है। आप कभी भी कैसे भी पेमेंट कर सकते हैं बाद में 14 दिन के भीतर। लेकिन 14 दिन के बाद अगर आप पेमेंट करेंगे इसका, तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा और जो चार्जेस होंगे एप्लीकेबल एज़ पर रूल वो भी आपको पे करना होगा। तो इसके लिए अच्छा यही होगा कि आप विद इन टाइम पेमेंट कर दें। ये देख सकते हैं मैंने फिर डिटेल सारी फीड कर रखी है। अब मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। ठीक है, जैसे ही मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया, यहाँ पे एक ऑप्शन आने वाला है, देखिए उसको हम फीड करेंगे। ये देखिए जैसे ही क्लिक पे किया, यहाँ पे मैं रजिस्टर्ड हो चुका हूँ इसके लिए, और यहाँ पे पूरा दिखा रहा है कि कितना अमाउंट है। जैसा आप देख रहे हैं 400 रुपये था, वहाँ पे GST 16 रुपये का लगा है। और यहाँ पे एक बड़ी बात है, इसके थ्रू आपको 100 रुपीज़ के डिस्काउंट भी दिए जा रहे हैं। तो टोटल पेबल अमाउंट है 316 रुपये 52 पैसे। अगर आप इसका पेमेंट करना चाहते हैं तो आप क्लिक करिए आई एम लाइबल टू मेक पेमेंट को क्लिक करिए और मेक पेमेंट पे क्लिक कर दीजिए। जैसा कि मुझे अब इसका पेमेंट करना नहीं है, क्योंकि मैं आपको बता रहा था कैसे आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो वहाँ पे क्लिक करके मेक पेमेंट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप, आपकी पेमेंट हो जाएगी और आपको 14 दिन का क्रेडिट मिल जाएगा, जिससे आप 14 दिन बाद पेमेंट कर सकते हैं इसका। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और मैं ऐसे ही नए नए अच्छे तरीके से कौन कौन से चीज़ें लॉन्च हो रही हैं, कैसे किस वो कर सकते हैं, मैं अपने इस चैनल पे डालूँगा। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन सब चीज़ों की जानकारी मिलेगी। और आपको जॉब वैकेंसी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं जॉब वैकेंसीज भी जो निकलती हैं उनको इसमें पोस्ट करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मैं इसको क्लिक कैंसिल कर देता हूँ, क्योंकि मुझे पेमेंट नहीं करनी है। मुझे बस आपको ये जानकारी देनी थी कि कैसे आप ई-पे लेटर का यूज़ करके बिना पैसे दिए तुरंत टिकट बुक कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, आप इसका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करें। ओके, थैंक यू, बाय।